खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए अब आपको मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक बार आपने ये रेमेडी ट्राई कर ली तो आप बार बार इसी को बनाएंगे, क्योंकि इसका कैरेमल कैंडी जैसा टेस्ट होता है। सबसे पहले पैन में लेंगे पानी, उसमें डालेंगे अदरक, काली मिर्च, दालचीनी और साथ में लौंग। इन सब चीज़ों को 5 से 10 मिनट पका लेंगे। पानी जब हाफ़ रह जाएगा तो उसको हम छान लेंगे। एक पैन में लेंगे घी, उसमें डालेंगे गुड़ और जो पानी हमने छान के रखा था। इन सब चीज़ों को पकाएंगे और पानी के खुश्क होने तक आपने इसको पका लेना। फिर बटर पेपर के ऊपर कोई सी भी शेप बना के पॉप्सिकल स्टिक्स लगानी है। इसको कब, कितना और कैसे इस्तेमाल करना है कैप्शन में मैंने डिटेल्स लिखनी है, वहाँ से चेक कर